हेलो फ्रेंड्स, काद्यांश किचन में आपका स्वागत है। आज मैं गर्मा गर्म हल्दी का दूध बनाने वाली हूँ। काफ़ी हेल्दी है, तो हेल्दी वाला हल्दी का दूध पिएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है, सर्दियों में ज़रूर बनाइएगा। तो एक सॉस पैन ले लें और उसमें डाल लें 1.25 कप के करीब दूध। 1 कप दूध बनाएंगे तो थोड़ा बहुत इवेपोरेट हो जाएगा बनाते समय। और ये है कच्ची हल्दी, जो सर्दियों में बड़ी आसानी से मिल जाता है। और इसे हम कद्दूकस करके डालेंगे। देखने में बिल्कुल अदरक वाला लुक आ रहा है, लेकिन ये कच्ची हल्दी है, हल्का सा पीला रंग होता है। तो इसे मैं यूँ ग्रेट करके इसमें डाल लूँगी। तो कद्दूकस आप कर लीजिएगा। और आधा इंच के करीब हमें कद्दूकस करना है 1 कप दूध बनाने के लिए। और अगर आपको थोड़े से फ्लेवर्स ऐड करने हैं, क्योंकि कई लोगों को हल्दी का दूध पसंद नहीं होता है, तो वो डाल सकते हैं। इसमें थोड़ी सी अदरक, लौंग, इलायची, बाकी अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा। ये देखिए, मैंने आधे इंच कच्ची हल्दी डाल ली है और इसे अब हम उबाल लेंगे। और इसमें मैंने 1 बड़ी चम्मच चीनी डाली है। अपने टेस्ट के हिसाब से आप भी चीनी को डाल लीजिएगा। दोस्तों, सर्दियों में गर्मा गर्म हल्दी का दूध काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। आपकी बॉडी में गर्माहट लाता है और आपको सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार इन चीज़ों से बचा करके रखता है। आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। तो ये देखिए, हमें लगभग 4 से 5 मिनट के करीब इसे उबाल लेना है। तो लो हाई करते रहें और 4 से 5 मिनट के करीब हम इसे उबाल लेंगे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद में जो घंटी का बटन आता है उसे ज़रूर दबा दीजिए, ताकि मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूं आप तक ज़रूर पहुंचे। तो ये देखिए, दूध में अच्छा उबाल आ रहा है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा गाढ़ा पीला रंग हो चुका है। तो मैं बीच बीच में फ्लेम हाई कर रही हूँ और फिर वापस से लो फ्लेम करके इसे उबाल रही हूँ, अच्छी तरह से पका रही हूँ, ताकि हल्दी का जो अरक है दूध में अच्छी तरह से आ जाए। तो अब दूध हमारा रेडी हो गया है, इसे हम छान लेते हैं। और गर्मा गर्म पीजिएगा, रोज़ 1 बार आप ज़रूर पीजिएगा, बहुत ही टेस्टी है। तो ये देखिए, गर्मा गर्म दूध हमारा रेडी है। एंजॉय कीजिए, किसी भी वक्त आप इसे पी सकते हैं। इस टेस्टी वाले, हेल्दी वाले हल्दी के दूध को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।